Subscribe to Shimaru Indian TV Classics and press the bell icon to never miss any updates. बड़ी देर कर दी डॉक्टर साहब ने। आप कुछ ठंडा वंडा पी लें। नो थैंक यू, मेरा गला खराब है। वो तो कोई बात नहीं, आप बाद में दवाई खा लेना। डॉक्टर साहब तो आपके घर के ही हैं। पता नहीं कब आएंगे डॉक्टर साहब। वो तो बस डेविड गया ना जी, अब तसल्ली करवा के ही लाएगा। अब तो साफ सुनाई दे रही है आवाज। ये आवाज तो सड़क से आ रही है डॉक्टर साहब। घटिया तारकोल इस्तेमाल करते हैं ना, पता नहीं क्या बनेगा इस मुल्क का। मुल्क की नहीं, मैं स्कूटर की बात कर रहा हूँ। मेरा ख्याल है किसी पुरानी सड़क पर ट्राई करें डॉक्टर साहब, वहाँ ज्यादा पता लगेगा। पुरानी सड़क किधर मिलेगी आप? अरे डॉक्टर साहब, पुरानी सड़कें पुरानी दिल्ली में मिलेंगी। क्या बात है जी पुरानी सड़कों की। डॉक्टर साहब अभी तक नहीं आए, क्लिनिक बंद करने का टाइम हो गया। वो लो आ ही गए। अच्छा भाजी आप आ गए। भाभी जी आपकी वेट ही आपने कितनी बार कहा है कि ये भाभी नहीं है। ओहो, मेरी ना यादाश्त थोड़ी कमजोर है। अच्छा पता चला कुछ नुस्खा जी? उस्ताद जी इंजन खोलना पड़ेगा और शायद कुछ पार्ट्स भी बदलने पड़े। वो तो टोटल खर्चा कितना आएगा यार, एस्टिमेट बना लो। यही कोई 4-5 हजार रुपए लग जाएंगे डॉक्टर साहब के। मेरे क्यों लग जाएंगे? मेरी गाड़ी तो अभी वारंटी पीरियड में है। नहीं थी जब आप सुबह आए थे ना, अब तो 20 किलोमीटर ऊपर चल गई है।